हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू कंप्यूटर साइंस एग्जाम करेक्ट चैनल। तो आज इस वीडियो में मैं आपके लिए एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ। बच्चे, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछा जाता है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखना और जितने भी मैं क्वेश्चंस आपको बताऊँ प्लीज उसको नोट डाउन कर लें ताकि आपके एग्जाम में हेल्प हो सके और आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो चलिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं वीडियो। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और हाँ बच्चों, अगर ये वीडियो पसंद आता है और आपको हेल्पफुल लगता है तो इसे शेयर करना ना भूलें और लाइक, और अगर आपको डाउट है तो कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं आपके कमेंट्स का वेट करूँ। तो हम बात करते हैं सबसे पहले सीक्वेंशियल सर्किट के बारे में। तो बच्चों, अगर आपने मेरे प्रीवियस वीडियोस को देखा होगा तो उसमें कॉम्बिनेशनल सर्किट के बारे में बताया हुआ है। आज फिर मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे देती हूँ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के मैं उस वीडियो का भी आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगी ताकि आपके एग्जाम में हेल्प हो सके। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों, वहां पे काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को भी मैंने कवर किया हुआ है, तो प्लीज आप उन वीडियोस को भी गो थ्रू जरूर कर ले। तो अब देखिए बच्चों, हमारे पास एक क्वेश्चन जो जनरली एग्जाम में पूछा जाता है, डिफरेंस बिटवीन कॉम्बिनेशनल सर्किट और सीक्वेंशियल सर्किट एंड व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉम्बिनेशनल सर्किट्स एंड व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ द सीक्वेंशियल सर्किट। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हम लेकर चलते हैं, डिफरेंस बिटवीन कॉम्बिनेशनल सर्किट एंड सीक्वेंशियल सर्किट एंड सीक्वेंशियल। तो यहां पर बच्चों आप देख सकते हैं एग्जाम्पल, सॉरी, आप यहाँ पर डायग्राम को देख के समझ सकते हैं कि बच्चों यहाँ पर इनपुट है, अंदर आपके कॉम्बिनेशनल सर्किट है और आउटपुट है, लेकिन एक ब्लॉक और बना हुआ है जिसको हम मेमोरी एलिमेंट बोलते हैं। तो कॉम्बिनेशनल सर्किट की जो आउटपुट है बच्चों वो मेमोरी के साथ अटैच है, फिर एज अ इनपुट ट्रीट करती है कॉम्बिनेशनल सर्किट में। तो अब थोड़ा थोड़ा आइडिया आपको इस डायग्राम को देखकर लग गया होगा कि बच्चों जो कॉम्बिनेशनल सर्किट होते हैं उनमें मेमोरी का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता, मीन्स वहां पे कोई स्टोरेज कैपेबिलिटी नहीं होती, जस्ट इनपुट आई और उसने आउटपुट प्रोवाइड करा दी। अगर आपको फ्यूचर रेफरेंस के लिए या कोई आपको मल्टीप्लिकेशन या एडिशन या कोई भी मैथमेटिकल फंक्शन करना है और आपको प्रीवियस वैल्यू चाहिए तो उस केस में आपके कॉम्बिनेशनल सर्किट्स जो है फेल हो जाती हैं। तो उसमें हमने क्या किया, कॉम्बिनेशनल सर्किट के साथ एक और यूनिट ऐड कर दी, दैट इज मेमोरी। क्योंकि मेमोरी का ही यहाँ पर ड्रॉबैक लग रहा था, क्योंकि हमें कुछ ना कुछ वहां पे स्टोर करना है। तो स्टोर करने के लिए बच्चों हमने उसमें मेमोरी एलिमेंट को ऐड कर दिया। अब ये जो सर्किट बन गया बच्चों आपका कॉम्बिनेशनल सर्किट प्लस मेमोरी, दोनों को मिलाकर आपका एक सीक्वेंशियल सर्किट बन जाता है जिसमें आप वैल्यूज को स्टोर करा सकते हैं। हम आगे आने वाले वीडियोस में पढ़ेंगे कि किस तरीके से किस किस टाइप की वैल्यूज को हम स्टोर करा सकते हैं, कितने नंबर ऑफ बिट्स को आप स्टोर करा सकते हैं। बट फॉर द टाइम बिंग यू मस्ट हैव टू क्लियर द डिफरेंस बिटवीन द सीक्वेंशियल सर्किट एंड द कॉम्बिनेशन सर्किट। सो यू विल से कॉम्बिनेशन सर्किट्स आर those circuit which takes the input and provide the output without storing capability, but in case of sequential circuit it takes the input and store and then provide the output। And you can see हेयर कि इनपुट आई आपके पास कॉम्बिनेशन सर्किट में और कॉम्बिनेशनल सर्किट से जो आउटपुट आ गई बच्चों एज अ इनपुट मेमोरी के अंदर गई, क्योंकि आपको वो जो आउटपुट आई थी कॉम्बिनेशनल सर्किट से वो आपको स्टोर करानी थी और इस आउटपुट के बेस पर आपको दोबारा से कॉम्बिनेशन सर्किट में इनपुट चाहिए। मान लीजिए आपको यहाँ दो नंबर का एडिशन करना है, a प्लस बी का। अब आपको a को भी स्टोर करके रखना है, b को भी स्टोर करके रखना, तभी आप एक मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो। तो इस केस में क्या होगा, एज अ इनपुट आपने a प्रोवाइड किया, a यहाँ पर आ गई और ये जो a है आपका यहाँ पर स्टोर हो गया। सिमिलरली नेक्स्ट टाइम क्या हुआ, आपके पास b आया नेक्स्ट ऑपरेटर, और सॉरी ऑपरेंड, b स्टोर हुआ यहाँ पर b हुआ और प्रीवियस जो था आपका a वो भी एज इट इज रहा यहाँ पर, ठीक है। तो a और b दोनों आपके एज अ आउटपुट आ गए, सॉरी a और b एज अ इनपुट रेट हो गए, और जो भी आपको ऑपरेटर परफॉर्म करना है, प्लस करना है, माइनस करना है, सो यू कैन सी and you can implement। तो here you must have one point clear कि whenever we need to require or store any value or any operand, in that case we need to have a sequential circuit। Fine। तो आई थिंक ये आपका डाउट क्लियर हो गया। एक पॉइंट और मैं बता देती हूँ जो कॉम्बिनेशनल सर्किट और सीक्वेंशियल सर्किट के बारे में है और जो एग्जाम में पूछा जाता है। कॉम्बिनेशनल सर्किट आउटपुट डिपेंड ओनली ऑन प्रेजेंट इनपुट, ठीक है। आपने जो इनपुट दिया ये प्रेजेंट इनपुट है और ये आपकी आउटपुट आ गई। बट सीक्वेंशियल सर्किट
output depends on the present input and the past output. ठीक है, प्रेजेंट इनपुट कैसे, ये वाली जो इनपुट देंगे आप, वो जैसे मैंने आपको बताया था कि बी यहां पर आप प्रोवाइड करा रहे हैं, और पास्ट आउटपुट क्या है, जो आपके कॉम्बिनेशनल सर्किट की जो आपने स्टार्टिंग में ए यहां पर किया था, तो ये क्या हो गया, एज अ पास्ट हो गया। ठीक है, तो दोनों इनपुट आपकी यहाँ पे कॉम्बिनेशनल सर्किट में चली जाएंगी। तो जो सीक्वेंशियल सर्किट है बच्चों, प्लीज नोट डाउन कीजिएगा इसे, सीक्वेंशियल सर्किट बेस्ड ऑन प्रेजेंट इनपुट एंड past output. But in case of combinational circuit, you can write कि it depends only on present input. It depends only on present input. So you must have clear combinational circuit depends on present input, and but sequential circuit output depends on present input plus past output. तो आई थिंक यहाँ से 2 क्वेश्चंस बनते हैं, वो आपके क्लियर हो गए हैं। तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन जो बनता है यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो सकता है कि आपसे एग्जाम्पल दे दिए जाएं कि व्हाट आर फाइंड आउट द कॉम्बिनेशनल सर्किट और फाइंड आउट द सीक्वेंशियल सर्किट। तो बच्चों फाइंड आउट द कॉम्बिनेशनल सर्किट्स में आपके सारे लॉजिक गेट्स आते हैं, जो बेसिक गेट्स होते हैं वो वाले आते हैं, एडर्स आते हैं, सबट्रैक्टर्स आते हैं। बट जब सीक्वेंशियल सर्किट की बात हो रही है तो बच्चों वहां पे लैचेस आते हैं, फ्लिप फ्लॉप्स आते हैं, काउंटर्स आते हैं, रजिस्टर्स आते हैं, शिफ्ट रजिस्टर्स आते हैं। तो ये सब क्या है, आपका मेमोरी बेस्ड है, तो इनको हम सीक्वेंशियल सर्किट की कैटेगरी में रखते हैं, और जहां पर जस्ट हमें इनपुट दिया और आउटपुट मिल गया वो हम कॉम्बिनेशनल सर्किट के आउटपुट उसमें रखते हैं, कैटेगरी में रखते हैं। तो ये था बच्चों एक छोटा सा ओवरव्यू आपका सीक्वेंशियल सर्किट और कॉम्बिनेशनल सर्किट से रिलेटेड, और 3 क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर बता दिए जितने यहाँ पर पॉसिबल है। तो अब चलते हैं बच्चों नेक्स्ट टॉपिक में, लैच के बारे में, और आज हम उसकी स्टेट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो बच्चों मोस्ट ऑफ द टाइम स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं लैच और फ्लिप फ्लॉप में क्या डिफरेंस है। तो आज छोटा सा और एक इंपॉर्टेंट सा ओवरव्यू मैं आपको यहाँ पर दे दूंगी कि लैच और फ्लिप फ्लॉप में क्या डिफरेंस है, और हमारी लैच और फ्लिप फ्लॉप की डिफरेंट स्टेट्स क्या होती हैं। और आने वाली कॉन्सिक्वेंट वीडियोस में बच्चों मैं लैच के बारे में एक कंप्लीट वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करूंगी तो बहुत लंबा हो जाएगा। तो आज हम यहाँ पर मेन चीजें कर रहे हैं, डिफरेंस बिटवीन कॉम्बिनेशनल एंड सीक्वेंशियल सर्किट, एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन जो है डिफरेंस बिटवीन द लैच और फ्लिप फ्लॉप। यस स्टूडेंट, अब हम बात करते हैं डिफरेंस बिटवीन लैच एंड फ्लिप फ्लॉप। तो सबसे मेजर जो डिफरेंस है बच्चों वो है लैच इज अ लेवल ट्रिगर एंड द फ्लिप फ्लॉप्स आर द एज ट्रिगर। ठीक है, अब आपको लेवल ट्रिगर और एज ट्रिगर का थोड़ा सा मैं आपको ओवरव्यू जरूर दूंगी, क्योंकि आप कॉम्पिटिटिव टेस्ट की प्रिपरेशन करें, इसलिए मैं डिटेल में बहुत ज्यादा नहीं जा रही हूँ, क्योंकि कैसे बना, किस तरीके से वर्क करेगा नहीं, बट यहाँ पर मैं आपको ऐसे पॉइंट बताऊंगी बच्चों, आपको उससे समझ भी आ जाएगा और आपका टाइम भी कम लगेगा। तो अब देखो लेवल ट्रिगर का मतलब क्या होता है, आप ये क्लॉक, आप ये सिग्नल देख रहे हो, तो यहाँ पर लेवल ट्रिगर में क्या होता है, यहाँ पर हमारे पास पॉजिटिव और नेगेटिव 2 लेवल होते हैं बच्चों, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। तो यहाँ पर हम डिसाइड करते हैं कि हमारा जो लैच है वो किस पे काम करेगा। ठीक है, तो ये उसको किस पे काम करेगा, उसको हम सिग्नल बोलते हैं। ठीक है, अनेबल सिग्नल पे काम करेगा। तो जैसे लेवल का मतलब क्या हुआ कि हमारा जो लैच है वो यहाँ पर, यानी कि ये जो पॉजिटिव रहेगा, यानी कि ये 1 रहेगा, लेवल हाई रहेगा, तब ये काम करेगा। बट इन केस ऑफ फ्लिप फ्लॉप क्या होगा कि बच्चों यहाँ पे मैंने बोला एज ट्रिगर। एज ट्रिगर का मतलब क्या है कि जब आपकी इनपुट 0 से 1 जाएगी, ये 0 था, आप इस तरीके से 1 पर गए, तो आपका फ्लिप फ्लॉप काम करेगा, और आप यहां पर हाई से दोबारा से यहां पर लो पर आओगे बच्चों, तो आपका काम करेगा। इसको बोलते हैं हम एज, लो टू हाई, हाई टू लो। तो आपका जो फ्लिप फ्लॉप है इस तरीके से एज ट्रिगर पे काम करता है, और ये लेवल ट्रिगर पे काम करता है, पॉजिटिव और नेगेटिव पे बच्चों। सेकेंड क्वेश्चन क्या है कि इट डज नॉट रिक्वायर द कंट्रोल सिग्नल। तो बच्चों यहाँ पे कोई कंट्रोल सिग्नल की जरूरत नहीं होती, यहाँ पर हमारे पास कंट्रोल सिग्नल नहीं, क्लॉक सिग्नल की जरूरत नहीं होती। तो यहां पर क्या होगा कि जब तक आपका सिग्नल अनेबल है, जब तक आप डेटा को सेंड और रिसीव कर सकते हैं। बट फ्लिप फ्लॉप्स क्या है, इट रिक्वायर्स द क्लॉक पल्स। जब आप एक क्लॉक पल्स देंगे तभी आपका जो फ्लिप फ्लॉप है वो एक्टिव होगा, और उसी ड्यूरेशन तक वो काम करेगा। जैसे ही आप क्लॉक पल्स नहीं देंगे तो ये इनएक्टिव स्टेट में चला जाएगा।
नेक्स्ट क्या है बच्चों इसमें, इट इज बेस्ड ऑन द अनेबल सिग्नल। अभी मैंने डिस्कस किया कि लैच में हम क्या एक सिग्नल लगाते हैं कि वो सिग्नल जैसे ही मिलेगा तो आपका जो सर्किट है, सीक्वेंशियल सर्किट जो वर्क करना शुरू कर देगा। वर्क का मतलब क्या होगा कि ये जो आउटपुट देगा ये आपकी प्रेजेंट इनपुट के बेस पर और पास्ट आउटपुट के बेस पर, दोनों के कॉम्बिनेशन से ये आपको आउटपुट प्रोवाइड करा देगा। और आप इसमें डेटा को सेंड भी कर सकते हैं और रिसीव भी कर सकते हैं। बट फ्लिप फ्लॉप क्या है, इट इज टोटली बेस्ड ऑन क्लॉक पल्स। वेन एवर क्लॉक पल्स इज एक्टिव then you can transmit the data, otherwise you are not able to transmit the data. This is all about the बच्चों लैच एंड फ्लिप फ्लॉप। अब आने वाले वीडियो में मैं आपको एक लेक्चर कंप्लीटली लैच के ऊपर दूंगी क्योंकि क्वेश्चन वहां से भी पूछे जा सकते हैं। ये था कि एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है, या तो आपसे ऑप्शन में यही दे दिया जाए कि लैच जो होते हैं आपके लेवल ट्रिगर है या एज ट्रिगर है, तो ये और यहाँ पे कंट्रोल, यहाँ पे क्लॉक पल्स की रिक्वायरमेंट होती है या नहीं होती है, या फिर यहाँ पे अनेबल सिग्नल होता है या इस टाइप। ये तीनों पॉइंट। एक चीज और बता दूं बच्चों में कि जो लैच होते हैं इट रिक्वायर्स द लेस मेमोरी, but in case of flip flop it requires the more memory as compared to the latch। ये तो एक theoretical था पॉइंट, इसलिए मैंने यहाँ पे नहीं लिखा, but these are all technical points, you must have to clear all these points and one questions can be come from this part only। so बच्चों लैच और फ्लिप फ्लॉप में डिफरेंस क्लियर है। अब मैं आपको बताऊंगी स्टेट्स ऑफ द लैचेस एंड फ्लिप फ्लॉप। ये भी काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, एक क्वेश्चन वहां से भी बनेगा, तो वीडियो को बीच में छोड़कर मत जाना बच्चों, जरूर देखना उस वीडियो को भी, एक कंटिन्यूटी में देखना। अभी मैं आपके सामने व्हाट आर द डिफरेंट स्टेट्स ऑफ द लैचेस और फ्लिप फ्लॉप उसके बारे में डिस्कस करते हैं। यस स्टूडेंट, अब हम बात करते हैं डिफरेंट स्टेट्स ऑफ द लैच। तो बच्चों आप एक बार तो इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लें क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। फिर हम स्टार्ट करते हैं डिफरेंट स्टेट्स। देयर आर द 5 states of the latch. Number 1 is set state, second reset, third hold, इनवैलिड एंड टॉगल। तो यस बच्चों एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन आपका यहाँ पर बनता है कि आपसे सिंपली एक क्वेश्चन ही पूछा जाए कि व्हाट आर द डिफरेंट स्टेट्स ऑफ द लैच। अब सेकंड क्वेश्चन क्या बनता है कि सेट स्टेट क्या होती है, रीसेट स्टेट क्या होती है, इन सब का एक डिटेल में डिस्कशन। यस स्टूडेंट, अब हम बात करेंगे नोर लैच गेट की। इसके अंदर हमारे पास क्या है, ए और बी दो इनपुट है और यहाँ पर आप देख रहे होंगे क्यू एन और क्यू एन का पार, ये हमारी क्या है पास्ट आउटपुट है, यानी कि जो ए की आउटपुट है वो एज अ इनपुट बी में जा रही है और बी की जो आउटपुट है बच्चों वो ए में जा रही है। अभी मैंने आपको सीक्वेंशियल सर्किट के बारे में बताया था। सीक्वेंशियल सर्किट आपके पास्ट आउटपुट पे और प्रेजेंट इनपुट पे डिपेंड करते हैं, उनकी आपकी जो प्रेजेंट आउटपुट होगी वो डिपेंड करेगी। तो बच्चों ये तो हमारी पास्ट आउटपुट है और ये हमारी प्रेजेंट इनपुट है। तो ये वाली जो प्रेजेंट आउटपुट, तो ये जो प्रेजेंट आउटपुट रहेगा बच्चों आपका, यानी कि Qn+1 और Qn+1 का बार, ये आपकी प्रेजेंट इनपुट प्रेजेंट आउटपुट रहेगी और प्रेजेंट आउटपुट डिपेंड्स ऑन द पास्ट आउटपुट और करंट इनपुट। अब देखो बच्चों यहाँ पे सबसे पहले बात की हमने सेट स्टेट की। सेट स्टेट में क्या होगा कि जब आपकी प्रेजेंट आउटपुट इक्वल टू 1 होगा, यानी कि Qn+1, इसको हम नॉर्मल आउटपुट बोलते हैं, इसको हम कॉम्प्लीमेंटेड आउटपुट बोलते हैं। तो जब आपकी नॉर्मल आउटपुट प्रेजेंट आउटपुट Qn+1 इक्वल टू 1 होगा तो आपकी बच्चों सेट स्टेट रहेगी। और ऑब्वियसली अगर Qn+1 1 है तो आप इसका कॉम्प्लीमेंट ले रहे हैं, कॉम्प्लीमेंट 1 है तो 0 हो जाएगा। तो दोनों कंडीशंस आपकी ये वाली, ठीक है। एंड नेक्स्ट है बच्चों रीसेट। रीसेट में क्या होगा कि जो आपकी नॉर्मल आउटपुट है, नॉर्मल प्रेजेंट आउटपुट है, दैट इज Qn+1, अगर ये 0 होगी बच्चों तो ये आपका रीसेट होगा। और ऑब्वियस अगर ये Qn+1 इक्वल टू 0 है तो ये आपका 1 हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये वाला, ठीक है। तो ये कॉम्बिनेशन आपको याद करना है, ये कॉम्बिनेशन याद करना है। अब नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट है बच्चों वो है होल्ड स्टेट। होल्ड स्टेट में क्या होता है, जब आपका जो लैच है वो उसकी प्रेजेंट और पास्ट आउटपुट दोनों जब सेम होती है तो होल्ड हो जाता है आपका। होल्ड मतलब कि वो आगे फर्दर कोई काम नहीं कर पा रहा है। तो यहां पर देखो आप Qn+1 और Qn, अगर ये दोनों सेम है, अगर ये दोनों 0 है या फिर दोनों 1 है तो वो आपकी होल्ड स्टेट होगी। नेक्स्ट है आपके पास इनवैलिड स्टेट।
इनवैलिड स्टेट में क्या देख रहे हैं बच्चों आप, Qn+1 इक्वल टू Qn+1 का बार। अब हमें तो ये सिखाया गया है कि अगर आपका 1 Qn+1 है तो अगर आप इसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो दैट शुड बी 0। बट अगर दोनों ही चीज सेम आ रही है, नॉर्मल भी और कॉम्प्लीमेंटेड आउटपुट दोनों ही सेम आ रही है, तो उसको हम बोलते हैं बच्चों इनवैलिड स्टेट। आगे जो लैच में भी डिस्कस करेंगे, फ्लिप फ्लॉप में भी डिस्कस करेंगे, डिफरेंट टाइप की स्टेट्स, कौन सा फ्लिप फ्लॉप या कौन से लैच में कौन सी पोजीशन पे आपकी ये स्टेट्स अकर होती है। अब लास्ट है बच्चों टॉगल स्टेट। टॉगल स्टेट में क्या है कि जब Qn+1 इक्वल टू Qn का बार आ जाए, ठीक है, Qn+1 इक्वल टू Qn का बार आ जाए और Qn+1 का बार इक्वल टू Qn आ जाए। आप देख रहे हो यही नॉर्मल है, ये कॉम्प्लीमेंटेड है, ये कॉम्प्लीमेंटेड है तो ये नॉर्मल है। तो बच्चों ये थी आपकी डिफरेंट स्टेट्स, इनसे भी एक क्वेश्चन जरूर बनता है और जो आपके कंसीक्वेंट वीडियोस होंगे बच्चों उनके लिए भी ये जरूरी पार्ट था, इसलिए मैंने आपका यहाँ पर कवर किया है। तो बच्चों आज हमने 3 टॉपिक्स को डिस्कस कर लिया, कॉम्बिनेशनल और सीक्वेंशियल सर्किट के डिफरेंस को, लैच और फ्लिप फ्लॉप के डिफरेंस को, और थर्ड हमने स्टेट्स ऑफ द लैच के बारे में। तो आज के लिए बच्चों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, जो भी डिजिटल से रिलेटेड मेरे चैनल पर आपको वीडियोस मिलती हैं उनको आप जरूर पढ़िएगा। बहुत ही काम की वीडियो बच्चों, वहां पर भी मैंने 3-3 4-4 टॉपिक को कंबाइन करके आपके लिए बनाया, स्पेशल आप लोगों को टारगेट किया जो कॉम्पिटिटिव टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि वहां पर बच्चों के पास टाइम नहीं होता है। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, थैंक यू वेरी मच।